بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، فدا دیل ہوں اور آپ ڈیلی میدان دیکھ رہے ہیں۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوا ہوں آپ کی خدمت میں۔ میں آپ کو تحریک انصاف کے جو جلسے کے، یا جلسہ تو خیر نہیں ہو سکا، نہیں ہوا، دھرنا بھی نہیں ہوا، یہ جو احتجاج کا سلسلہ ہے اس کے کچھ خصوصی مناظر بھی میں نے آپ کو دکھانے ہیں۔ اور تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پریس کانفرنس کی ہے، میڈیا ٹاک کی ہے ڈی چوک پر، اور یہاں پر انہوں نے کہا ہے کہ اس ساری جو ایک ہنگامہ آرائی تھی، یا جو کارکن داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے اسلام آباد کے ڈی چوک میں یا مختلف دیگر مقامات پر، جھڑپیں ہوئیں، شیلنگ ہوئی، صورتحال جو ہے خاصی کشیدہ نظر آئی۔ اس میں وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ 564 افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ 120 افراد کا تعلق افغانستان سے ہے، یہ افغان مہاجرین ہیں، اور 11 ایسے افراد کو گرفتار کیا گیا ہے جو سرکاری ملازم ہیں، پولیس اہلکار ہیں، اور یہ سادہ کپڑوں میں ملبوس اس احتجاج کا حصہ تھے۔ وفاقی وزارت داخلہ نے باقاعدہ تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے، اور بتایا گیا ہے محسن نقوی کی جانب سے کہ اس سارے واقعے کی، یا ان واقعات کی رپورٹ جو ہے، وزیراعظم شہباز شریف کو پیش کی جائے گی۔ اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کروا رہا ہوں تو ابھی تک وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ رات کے تقریباً 10:30 کے سے اوپر کا وقت ہے، لیکن وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا کا کوئی پتہ نہیں چل رہا۔ تحریک انصاف کی قیادت نے دعویٰ کیا تھا کہ علی امین خان گنڈاپور کو گرفتار کیا گیا ہے، حکومت کی طرف سے البتہ تردید سامنے آئی۔ ابھی تک یہ نہیں پتہ کہ علی امین خان گنڈاپور گرفتار کیے گئے ہیں، نظر بند کیے گئے ہیں، کہاں پہ، کس کے ساتھ میٹنگ میں موجود ہیں، کس کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، کیونکہ کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ مذاکرات کا آغاز ہو چکا ہے۔ اب یہ کس لیول کے مذاکرات ہیں، کس سے ہو رہے ہیں؟ علی امین خان گنڈاپور اس سے پہلے واضح کر چکے ہیں کہ میرے ساتھ بات چیت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اگر بات چیت کرنی ہے تو عمران خان کے ساتھ آپ نے بات چیت کرنی ہے، کیونکہ میرے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، سارا اختیار عمران خان کے پاس ہے۔ اب علی امین خان گنڈاپور کس کے مہمان ہیں، کہاں پر ہیں، کیا بات چیت ہو رہی ہے؟ یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے کہ علی امین خان گنڈاپور جو ہیں یہ لاپتہ ہو رہے ہیں۔ اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے 8-10 گھنٹے تک وہ غائب رہے، اور اس کے بعد جب وہ آئے تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے بتایا تھا کہ امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے ایک حساس جگہ پہ ایک اجلاس تھا، اور اس اجلاس میں شرکت کی وجہ سے تمام موبائل فون جو تھے یہ بند تھے۔ اب صوبائی حکومت کے کسی عہدیدار کے پاس کوئی اطلاع نہیں ہے کہ علی امین خان گنڈاپور اس وقت کہاں ہیں۔ یہ بتایا جاتا رہا کہ تحریک انصاف کی قیادت کی طرف سے کہ جب تک عمران خان کے احکامات نہیں آئیں گے، کارکن بڑھتے ہی چلے جائیں گے، اور اسلام آباد ان کی آخری منزل ہے، ڈی چوک ان کی آخری منزل ہے۔ ڈی چوک تک البتہ یہ پہنچ تو نہیں سکے، لیکن دعوے ایسے کیے جا رہے ہیں کہ ان کا شاید جو مقصد تھا وہ پورا ہو گیا ہے۔ اور خیبر تحریک انصاف کی جو قیادت ہے یہ کچھ کہہ رہی ہے، تحریک انصاف حکومت کے جو ترجمان ہیں یہ کچھ اور قسم کے بیانات دے رہے ہیں، لیکن وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا کے جو سوشل میڈیا کے ترجمان ہیں فراز احمد مغل، انہوں نے کہا ہے کہ علی امین نے ڈی چوک میں احتجاج ریکارڈ کروایا اور کارکنوں کو لے کر کے پی ہاؤس چلے گئے۔ انہوں نے اپنا ایک بیان ٹکٹس کی صورت میں میڈیا کو ارسال کیا ہے، اور اس میں انہوں نے کارکنوں کو، اس میں کہا ہے ترجمان نے کہ وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا نے کارکنوں کو خیبر پختونخوا ہاؤس بلایا تاکہ وہ کچھ کھا پی سکیں اور پھر گھروں کو چلے جائیں۔ کے پی ہاؤس میں کوئی سیاسی سرگرمی بھی نہیں ہو رہی تھی کہ اچانک ہلا بولا گیا، دھرنا اور احتجاج ختم کیا جا چکا تھا اور کارکنوں کو گھروں کو جانے کا کہا گیا تھا۔ پولیس نے ہماری گاڑیوں سے پرس اور اسلحہ سب اٹھا لیا ہے۔ کے پی ہاؤس ہمارا گھر ہے جس کا تقدس پامال کیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا ہاؤس میں سیدھی فائرنگ اور آنسو گیس شیلنگ کی گئی، کسی کو نہیں معلوم کون کہاں ہے، بڑی مشکل سے وہاں سے نکلنے کا موقع ملا ہے۔ اب یہ جو بات یہ ترجمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام کارکنوں کو کہا گیا تھا کہ جی احتجاج ختم ہو چکا ہے اور کارکنوں کو گھروں کو جانے کا کہا گیا تھا، یہ گھروں کو جانے کا حکم پھر عمران خان کی طرف سے آیا، یہ کس کا فیصلہ تھا؟ کیونکہ بار بار یہ تاثر دیا جاتا رہا
कि जब तक इमरान ख़ान नहीं कहेंगे या इमरान खान अली अमीन खान गंडापुर के ज़रिए ये ऐलान नहीं करेंगे कि एहतजाज ख़त्म हो चुका है, तो फिर ये अहकामात कहाँ से आए हैं, ये फ़ैसला कहाँ से हुआ है? क्योंकि अगर फराज़ अहमद मुग़ल ये कहते हैं कि हमें भी नहीं मालूम कि कौन कहाँ है, यानी उनको नहीं मालूम कि अली अमीन खान गंडापुर इस वक्त कहाँ हैं, तो ये फ़ैसला किसने किया है? ये एक अहम सवाल है। इसी सारी सूरत हाल के हवाले से बैरिस्टर सैफ ने भी एक बयान जारी किया है और उन्होंने कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को महसूर करना जाली हुकूमत की शिकस्त फाश है। के पी हाउस का मुहासरा एहतजाज की कामयाबी का सबूत है। सिर्फ अली अमीन गंडापुर से इतना खौफ है, सोचें अगर इमरान खान बाहर आ गया तो क्या हाल होगा। एक अली अमीन से जाली हुकूमत की काम पे टांग रही हैं। सुबह से ख्वाजा आसिफ, अता तारड़, शजील मेमन और दीगर दरबारी वज़रा की चीखें निकल रही हैं। हवास बाख्ता जाली हुकूमत अपना इक्तदार बचाने के लिए फेडरेशन को भी सबोताश करने पर तुली हुई है। पीटीआई का हर कारकुन लीडर है और आइन का अलम बरदार है। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि पीटीआई का हर कारकुन अब इस तहरीक का लीडर बन चुका है। इससे पहले उन्होंने ये जो बहुत सारी खबरें थी गिरफ्तारी के हवाले से, एक ये बयान भी उनका मुख्तलिफ मीडिया चैनल पे चला कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को बाज़ाब्ता तौर पर गिरफ़्तार नहीं किया गया। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि रेंजर्स और पुलिस की भारी नफरी के पी हाउस में मौजूद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा 25 अक्टूबर तक ज़मानत पर हैं, उनकी गिरफ़्तारी तौहीन अदालत होगी। वज़ीर आला को अगर गिरफ़्तार किया गया तो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के मैंडेट की तौहीन होगी। जाली हुकूमत को इस किस्म के गैर आइनी और गैर कानूनी इकदाम का जवाब देना होगा। इससे पहले एक बयान जिस पर काफ़ी बात हुई पाकिस्तानी मीडिया में भी, इंडियन मीडिया में भी, कि एक टीवी चैनल में एक टॉक शो में बात की बैरिस्टर सैफ ने, और जब शंघाई तआवुन तंजीम के सरबराही इजलास के हवाले से बात की गई या सवाल रखा गया, तो बैरिस्टर सैफ ने कहा कि हम भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर को भी दावत देते हैं कि वो आए हमारे एहतजाज को देखें कि हम कितना पुरमन एहतजाज कर रहे हैं आइन की मजबूती के लिए, पाकिस्तान की मजबूती के लिए, और जब एक मजबूत पाकिस्तान होगा तो उसके भारत के साथ ताल्लुकात भी बेहतर हो सकते हैं। इस बयान पर काफ़ी ले दे हो रही है। बैरिस्टर गोहर जो चेयरमैन हैं पीटीआई के, इन्होंने भी वजाहत की है कि बैरिस्टर सैफ का ये बयान जो है ये सयाक व सबाक से हट कर लिया गया है। इसी तरह बैरिस्टर सैफ ने भी इसकी वजाहत की है कि मेरा ये मतलब नहीं था, मैंने तमाम मेहमानों को खुशामदीद कहा है और सिर्फ ये कहा है कि जयशंकर जिनका मुल्क जो है वो जमहूरियत का दावा करता है, वो आकर हमारा एहतजाज भी देखें कि हम कितना जमहूरी लोग हैं और कितना जमहूरी अंदाज में, पुरमन अंदाज में अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। बहरहाल इसकी बैरिस्टर गोहर ने वजाहत की और उन्होंने कहा कि हमारी दाखिली सियासत जो है या तहरीक इंसाफ के जो मामलात हैं या जो हमारे मुल्क के मामलात हैं, जयशंकर समेत किसी भी मुल्क को ये इजाज़त नहीं है कि वो हमारे मामलात के हवाले से मुदाखलत करें या ऐसी कोई बात करें। जयशंकर समेत किसी को भी, किसी भी गैर मुल्की मेहमान को हमने अपने एहतजाज में शिरकत की दावत नहीं दी, और तहरीक इंसाफ के कुछ और रहनुमाओं ने भी डिसोन किया है इस बयान को और लातालुकी का इजहार किया और कहा कि ये बैरिस्टर सैफ के अपने ख्यालात हो सकते हैं। इसी सारी सूरत हाल के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा से चूँकि बहुत ज़्यादा कारकुनों की तादाद गई है, पंजाब के कारकुन इतने ज़्यादा बल्कि ना होने के बराबर जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद के जो अपने कारकुन हैं वो कहीं नहीं नज़र आ रहे, पंजाब की क़यादत नहीं नज़र आ रही। अलबत्ता लाहौर में कुछ मकामात पर झड़पें हुई हैं, उन्होंने एहतजाज किया है तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने, लेकिन कॉल तो ज़ाहिर है कि डी चौक की दी गई थी। 4 अक्टूबर से जो सिलसिला चल रहा है और 2 दिन तक ये चलता रहा। इसी हवाले से आप देखें वफाकी काबीना में जो वाहिद इस वक्त नुमाइंदगी है खैबर पख्तूनख्वा की, वो अमीर मकाम की सूरत में है। वफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और सिफरान इंजीनियर अमीर मकाम ने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम बिलखसूस नौजवानों के नाम एक अहम पैगाम जो है ये जारी किया है। ये मीडिया तक इरसाल किया गया है, इन्होंने ट्वीट भी किया है। खैबर पख्तूनख्वा के नौजवानों को ये बात समझनी होगी कि फितना इमरानी सिर्फ उन्हें अपने सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल कर रही है। अमीर मकाम ने कहा कि जलसे जुलूस और एहतजाजी मुजाहरों में पख्तूनख्वा के नौजवानों की तवानाई को सियासत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्या पख्तूनख्वा के नौजवानों के मसाइल का इदराक भी है इन हुक्मरानों को?
अमीर मकाम ने कहा कि पीटीआई रोज़गार, तालीम और अमन देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। सिर्फ धरने और जलसे जुलूसों तक जो है वो कारकर्दगी महदूद है। पख्तूनख्वा के नौजवानों को ये सोचना चाहिए कि वो किसके लिए और किस एजेंडे के लिए अपनी तवानाइयां सर्व कर रहे हैं। पीटीआई ने खैबर पख्तूनख्वा में 3 बार हुकूमत की, लेकिन पख्तूनख्वा के अवाम के हकीकी मसाइल को हल करने के बजाय सिर्फ सियासी तमाशे में उन्हें मसरूफ़ रखा गया। शुमाली वज़ीरिस्तान में अफसोसनाक वाक़या हुआ है, झड़प हुई है मिलिटेंट्स और पाक फ़ौज के मबेन। एक लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत इसमें शहीद हुए हैं, बशमूल 6 दीगर जो जवान हैं वो भी, और 6 अफराद जो हैं, 6 मिलिटेंट्स जो हैं ये भी मारे गए हैं। इसी तरह एक झड़प हुई है, एक मुकाबला हुआ है सवात में, जो 22 सितंबर को हमला हुआ था गैर मुल्की सफारतकारों के ऊपर। उस हमले के मास्टरमाइंड को, जिसका नाम अताउल्ला उर्फ मेहरान बताया गया है, ये दावा किया गया है कि उसको पुलिस मुकाबले में मारा गया है। ये 11 मुल्कों के जो फुल फ्लेज सफ़ीर थे, ये अपने अहल खाना के हमराह 24 रुकनी ये काफ़िला था, और इस पर जहानाबाद जो मालम जब्बा रोड है, मेंगोरा मालम जब्बा रोड, यहाँ पर 22 सितम्बर को हमला किया गया था। और अब इस हमले के जो ज़िम्मेदारान हैं, इसमें 2 या 3 अफराद मारे गए हैं, जिसमें ये कमांडर जिसका मैंने आपको नाम बताया है, इसको भी मारने का दावा किया गया है। साथ ही ये जो साथ आप मनाजिर भी देख रहे हैं, मोटरवे को एक जगह पे खोदा गया है बुरहान इंटरचेंज पर। एनी शाहिदीन बताते हैं, पीटीआई के कारकुन बताते हैं कि अली अमीन खान गंडापुर ने यहाँ पर जब वो आगे नहीं बढ़ सके तो उन्होंने रात इधर ही गुजारी थी। अब क़यामत आम में गुजारी थी, किसी गाड़ी में गुजारी थी, क्योंकि कंटेनर में कम से कम उन्होंने रात नहीं गुजारी थी। तो सुबह जब ये नमोदार हुए कारकुनों के सामने तो ये इंतहाई फ्रेश थे, और इनके कंटेनर का रुख पेशावर की जानिब था, यानी वापसी का ये रुख उन्होंने किया था। लेकिन कारकुनों की बहुत बड़ी तादाद ने प्रेशर डाला अली अमीन खान गंडापुर के ऊपर कि हम आपकी क़यादत में आए हैं, हम आपकी क़यादत में वापस नहीं जाएंगे, हम आपकी क़यादत में जाएंगे इस्लामाबाद, डी चौक तक पहुंचने की कोशिश करेंगे, और इमरान खान की रिहाई का जो एक टास्क है वो पूरा करके हम दम लेंगे। इसी के साथ साथ जो मेंबरान असेंबली हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा काबीना के अरकान हैं, ये भी वापस जाना चाह रहे थे, लेकिन कारकुन जो है ये कंट्रोल से बाहर हो गए थे। इन्हीं शाहिदीन ये बताते हैं कि कारकुनों ने फिर इनको मजबूर किया कि वो आगे बढ़ें, और कंटेनर का रुख जो पेशावर की जानिब था उसको एक बार फिर जो है इस्लामाबाद की जानिब मोड़ा गया। यहाँ से अली अमीन खान गंडापुर गायब होते हैं, और फिर वो नमोदार होते हैं इस्लामाबाद के चाइना चौक में, और फिर वहाँ से वो पहुँच जाते हैं खैबर पख्तूनख्वा हाउस। ये कैसे पहुँचे हैं ये अभी तक राज है, ये इस राज से अभी तक पर्दा नहीं उठा। अब अली अमीन खान गंडापुर कहाँ हैं, किसकी तहवील में हैं, किसके मेहमान हैं, कहाँ पर हैं, किस हाल में हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत नहीं जानती। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का कोई अहदेदार, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन जो है इस हवाले से नहीं जानता। आखिरी इतलात तो यही हैं, और सूरत हाल जो है वो काफ़ी कशीदा नज़र आ रही है। अगर ये सारा मामला जो है स्क्रिप्टेड है, स्क्रिप्ट के मुताबिक सारा कुछ हो रहा है, क्योंकि इससे पहले भी अली अमीन खान गंडापुर इसी तरह गायब हुए थे, और फिर 8 या 10 घंटों बाद फिर उनका पता चला था, और वो फिर किसी ख़ास मीटिंग में मौजूद थे। हो सकता है किसी ख़ास मीटिंग में उनको बिठाया गया हो, उनको किसी ख़ास मीटिंग के लिए केपी हाउस से ले जाया गया हो, कुछ नहीं पता, क्योंकि इस वक्त सख्त मुहासरा है। और ये जो आंसू गैस के असरात थे डी चौक के आसपास के इलाकों में, ये असरात जो हैं ये काफ़ी हद तक कम हो चुके हैं, क्योंकि मूसलाधार बारिश हुई है इस मकाम पर, और उससे ज़ाहिर है कि आंसू गैस का जो धुआँ है ये बैठ गया है। मोहसिन नकवी वज़ीर दाखला ने इस्लामाबाद के रिहाइशियों से ये जो दो रोज़ तक ये मामला हुआ है, इसमें उन्होंने माजरत चाही है कि उनको बड़ी ज़्यादा तकलीफ़ का सामना करना पड़ा है। देखना अब यह है कि सूरत हाल जो है ये किस जानब जाएगी, और हमारी कोशिश होगी कि जिस तरीके से हमने आज आपको ये सारे मनाजर दिखाए, ये सारी अपडेट्स बताई, जो भी इस हवाले से कोई नई खबर आएगी तो हम आपको या वीडियो की सूरत में या इसी चैनल पोस्ट की सूरत में आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करने की, आगाह रखने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया।